नमस्कार मीनू जी, आपका मैं स्वागत करता हूँ प्लैनेट आयुर्वेदा में। आज आप यहाँ पे डॉक्टर विक्रम जी से मिलने आए हैं, तो आप थोड़ा बताएंगे अपने बारे में कि किस बारे में आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं। मेरे को एलर्जी की प्रॉब्लम थी, काफ़ी सालों से थी। जी, कितने सालों से? हो गए इसको 15-16 साल तो हो गए होंगे। ओके, 15-16 साल से हाँ थे। जी। तो किस तरह आपको पता लगा कि ये एलर्जी है, ये कोई कॉमन इशू नहीं है? कॉमन नहीं, पहले तो कोल्ड की दवाई लेती रही, होम्योपैथिक भी बहुत ली, एलोपैथिक भी बहुत ली। अच्छा जी। तो बट कोई आराम तो आया नहीं, थोड़े दिन आता था मतलब। तो क्या सिम्टम्स थे आपको, क्या इशू था? छींकें बहुत आती थी, फेस एलर्जी, आँखों से बहुत पानी आना। जी। मतलब कोई भी कपड़ा थोड़े दिन बाद जैसे अलमारी में से निकालो उससे भी बड़ी एलर्जी, छींके आना, बेड कंबल की हर चीज़ से मतलब एलर्जी सी होती थी। तो ये सीजनल था या हमेशा ही रहती थी? रहती थी, हमेशा ही था। कभी सीजनल सोच लेती थी मैं, कभी सीजनल है चलो तब जी। ठीक हो जाएगी, तो बट फिर धीरे धीरे तो होती है। आपने फिर इसके लिए क्या ट्रीटमेंट, किस तरह के ट्रीटमेंट लिए? 15-16 साल से आपको ये हाँ, प्रॉब्लम है? सिट्राजिन तो बहुत खाई मैंने, अच्छा। बहुत जी ज़्यादा गोलियाँ, मतलब ये कोल्ड की भी लेती रही थी। जी। फिर होम्योपैथिक भी काफ़ी देर तक कराया मैंने। तो कैसे आपको पता लगा प्लैनेट आयुर्वेदा डॉक्टर विक्रम चौहान जी के बारे में? ये हमारे कोई नोन थे, उन्होंने अपने बेटे का करवाया था, उनको भी कोल्ड की प्रॉब्लम थी। जी। छोटा तो सा उन्होंने था। आपको रेफ़र किया हाँ, कि आप उन्होंने दिखाएं? रेफर करा कि मतलब उनका ठीक हुआ है तो फिर आप भी चले जाओ। तो आपने इसके लिए कोई अपना टेस्ट भी कराया था एस्टेब्लिश करने के लिए कि आपको एलर्जी हाँ, की एक प्रॉब्लम बार है? कराया था, मतलब काफ़ी टाइम पहले नोज का कराया था उन्होंने, एक्सरे सा लिया तो कहते हड्डी बढ़ी हुई है, इस अच्छा करके जी। आपको मतलब छींकें आती हैं, जुकाम आता ओके। है। तो ये मॉर्निंग में ही छींकें आती थी या हर कभी टाइम भी ही? शुरू हो जाती थी, मॉर्निंग में भी, रात को भी, सोए सोए अब ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी, सोए जी। सोए हो जाती थी छींकें। ओके। फिर तो डॉक्टर विक्रम जी का ट्रीटमेंट आपने कितने देर पहले शुरू किया? ये तो 15 डेज का। 15 दिन पहले? हाँ, 15 दिन पहले। तो अभी आपको कैसा फील हो रहा है? मेरे को बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल ठीक है। हाँ, तो एक बहुत भी अच्छी बात है। मतलब 2 महीने हो गए करे हुए को ट्रीटमेंट, 15 जी। दिन बाद मतलब बिल्कुल ठीक। अच्छा, मतलब 2 महीने पहले आपने हाँ, 15 दिन दो का ट्रीटमेंट लिया था, ट्रीटमेंट लिया था 2 महीने तो उसके पहले। बाद आपने ट्रीटमेंट छोड़ दिया। हाँ, छोड़ दिया तो 15 दिन। आप ट्रीटमेंट छोड़ने के बाद भी बिल्कुल ठीक फील कर रहे हाँ, हैं? बिल्कुल बिल्कुल। तो आपने कौन कौन सी दवाइयाँ यूज़ करी इसके लिए? दवाइयाँ तो एक तो ये एलर्जी जी केयर, मतलब जी, कैप्सूल हैं एलर्जी कैप्सूल्स थे, केयर। हाँ एलर्जी उसके के। अलावा और 2-3 और थे ग्रैनुल्स टाइप के कुछ आपकी खाने के। प्रिस्क्रिप्शन हम यहाँ हाँ, पे ये दिखा देते हैं लोगों को। ये कफ केतु रस है और हाँ, एलर्जी केयर कैप्सूल हैं, कैप्सूल। बॉसफिलिया करक्यूमिन कैप्सूल हैं। हाँ जी। तो ये आपने 15 दिन के लिए ही 15 लिया दिन, था बस ट्रीटमेंट? 15 दिन का ट्रीटमेंट। तो ये बहुत अच्छी बात है। आप हमारे व्यूअर्स को कोई मैसेज देना चाहेंगे जो इसको देख रहे बेस्ट हैं? आयुर्वेदिक तो आयुर्वेदिक लेनी चाहिए मेरे हिसाब से तो। आयुर्वेद टैबलेट्स के लिए आप लगानी रिकमेंड चाहिए। करेंगे कि हाँ, आयुर्वेद यूज़ करना हाँ। चाहिए? कोई चलिए, साइड इफेक्ट नहीं, इससे कोई नींद नहीं आई, कुछ भी नहीं हुआ। कुछ डाइट में भी चेंजेस आपने फॉलो किए कुछ? नहीं, डाइट मेरा कुछ नहीं ऐसा, कुछ नहीं ऐसा, कुछ भी सिर्फ नहीं। आयुर्वेदिक दवाइयाँ ही खाली यूज़ हाँ, करी? ओनली दवाइयाँ। तो आज आप दोबारा यहाँ पे ट्रीटमेंट के लिए हैं, तो कुछ और कोई इशू हाँ, है? दूसरी प्रॉब्लम थोड़ी हो गई थी, मैं फ्रोजन शोल्डर करके। ओके, तो आप उसके लिए भी आयुर्वेदिक हाँ ट्रीटमेंट ही हाँ, प्रेफर इसी करते हैं? के लिए मैं। ये थैंक यू जी, विश यू ऑल द बेस्ट। थैंक यू वेरी मच।